सड़क पर जो ये लंबी लंबी डिवाइडर वाली दीवारें होती है, ये पहले से बनाकर यहाँ फिट नहीं की जाती। इन्हें वहीं रोड पर मशीन से ऐसे निकाला जाता है जैसे कोई टूथपेस्ट निकाल रहा हो। एक बड़ी सी मशीन धीरे धीरे आगे बढ़ती रहती है और पीछे से उसमें गीला सीमेंट डाला जाता है। मशीन के अंदर लगे भारी वाइब्रेशन और खास डिजाइन वाले सांचे उस सीमेंट को तुरंत दबाकर मजबूत बना देते हैं। फिर पीछे से वही सीमेंट निकलते ही सीधी और चिकनी दीवार बन जाता है। कमाल की बात तो ये है कि बस सांचा बदलो और यही मशीन कभी डिवाइडर, कभी नाली, कभी रोड किनारे की पट्टी, तो कभी बड़ी बड़ी टक्कर रोकने वाली